सेहत को बिल्कुल जो है दुरुस्त रखने के उपाय आपसे जानते हैं, क्योंकि योगाभ्यास की शुरुआत तो आपने करवाई दी है और जिससे इम्यूनिटी लोगों की मजबूत रहेगी। लेकिन एक एक करके अब जरा सर्दी की 7 बीमारियों पर बात कर लेते हैं। और सबसे पहले जो सबसे ज़्यादा कॉमन है वो है सर्दी, खांसी, जुकाम। ठंड में ज़रा सी लापरवाही होते ही लोग सर्दी, खांसी, जुकाम की गिरफ्त में आ जाते हैं। तो कोल्ड, कफ, फीवर से कैसे छुटकारा मिलेगा स्वामी जी? एक तो सुबह उठ करके शंखनाद किया करें और सुबह उठ करके हल्दी, अदरक, तुलसी का काढ़ा पिया करें। नहीं तो दिव्य पे मुलैठी और दालचीनी रखा करें, उसको उबाल लें। सुबह उठ करके शंख बजाएं। ऐसे 1 मिनट तक शंख बजा सकते हैं। तो ऐसे शंखनाद किया करें। और फेफड़े के लिए भुजंगासन तो अच्छा है, उसके लिए मंडूकासन के बाद उष्ट्रासन भी किया करें। और अपने खीसे में, अपने झोले में, अपनी जेब में कंठामृत, लवंगादि, खदिरादि, जरा सा मौसम का असर होता है ना, तो फिर कफ, कोल्ड, सर्दी, जुकाम शुरू हो जाता है, गला खराब हो जाता है। मैं तो एंकर से भी कहता हूँ अपने पास कंठामृत, लवंगादि, खदरादि जरूर रखा करें। अचानक खांसी हो जाती है तो खबर में ही खर्र खर्र होने लगती है, तो वो नहीं होगी। और स्वासारी वटी, स्वासारी गोल्ड या ब्रोनकोम एक ज़रूर रखें। जो है जिनकी प्रकृति ही कफ कोल्ड की है, वो स्वासारी प्रवाही या स्वासारी अवलेह, ये सब आज हमने यहाँ पर पूरा सजा के रखा हुआ है। ये सारा, ये स्वासारी वटी, ब्रोनकोम और कफ कोल्ड के लिए सारा इंतजाम हमने करके रखा हुआ है। दूध में हल्दी शिलाजित, केसर का सेवन बड़ा अच्छा होता है। आगे झुकना मंडूकासन, पीछे झुकना ये उष्ट्रासन, बड़ा अच्छा है। जो भी पीछे झुकने वाले अभ्यास है, चाहे उष्ट्रासन है, चाहे भुजंगासन है, चाहे चक्रासन है, चाहे मत्स्यासन है, ये हमारे फेफड़े को हेल्दी बना देते हैं। तो पीछे झुकने वाले अभ्यास, और जिनका शारीरिक सामर्थ्य अच्छा है वो सर्वांगासन। सर्वांगासन आप भी कर लेते हैं? क्या बात है, 77 साल की उम्र में भी 78 हो गए। सर्वांगासन ये बड़ा अच्छा है। ऐसे ये सर्वांगासन करें। जो कर सके वो मत्स्यासन भी कर ले, और जिनसे इतना ना होता हो तो अपना बैठे बैठे भस्त्रिका कपालभाति ही कर ले। ये मत्स्यासन बड़ा अच्छा होता है, ये भी फेफड़ों के लिए कफ कोल्ड। और जो शीर्षासन करेंगे उनको तो ये प्रॉब्लम होगी ही नहीं। हाँ, जो सुबह दौड़ लगाएंगे, दौड़ लगा लें, या जिम में जो है, जैसे हमारे अमल लगातार चल रहे हैं, दूसरे हमारे भाई लगातार अपने एक्सरसाइज, देखो गति में ही शक्ति है, बिना गति के दुर्गति हो रखी है। तो शीर्षासन, सर्वांगासन, और ये हमारे 2400 किलोमीटर लंबा जो रेस्पिरेटरी ट्रैक है उसको स्वस्थ बना देते हैं। जिनको कफ कोल्ड है उनको दही, छाछ और घी, चिकनाई और ठंडी चीज़ें, उनसे बचना चाहिए। पानी भी गर्म पीना चाहिए, और हो सके तो उसमें दिव्य पे, मुलैठी, दालचीनी आदि उबाल करके वो पीना चाहिए। तुलसी, अदरक, उसका जैसे कल हमने काढ़ा बताया था सुबह सुबह, आज नया व्यंजन बताने वाले गिलोय का तुलसी का काढ़ा। कल अदरक और तुलसी का काढ़ा बताया था। हल्दी वाला दूध, उसमें जिनके पास पैसा है थोड़ा तो केसर भी डालें और च्यवनप्राश ले लें। ऐसा फेफड़े मजबूत हो जाते हैं। ज़्यादातर लोगों के फेफड़े कमज़ोर हैं, 25% ही फेफड़े मधुमक्खी के छत्ते की तरह होते हैं। ये पूरा रेस्पिरेटरी ट्रैक हमारा भस्त्रिका से, ये तो तेजी से कर सकते हैं जो जवान हो। प्राणायाम का सबसे पहला प्रभाव
सबसे बड़ा प्रभाव इसका फेफड़े पर ही पड़ता है। और नस से, अणु तेल से, षडबिंदु से, ज्योतिष में तो सरसों के तेल में थोड़ा लहसुन, थोड़ा अजवाइन, थोड़ी मेथी ये डाल करके उसमें उबाल ले, थोड़ा सा से चुटकी भर से अंदर नमक डाल ले और उसको फिर ड्रॉपर में भर के रख लें, उसको नाक में डाल लें। कफ कोल्ड के लिए नस्य, पित्त के लिए वमन, उल्टी, कुंजर क्रिया बोलते हैं। और जो एनिमा है, खास करके मेडिकेटेड एनिमा, वो वात के लिए तो दशमूल से, अरण्यमूल से, पिरान तक वात से, ओहो जबरदस्त है एकदम।